नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आस्क डीडीएस की Q&A सीरीज में। और लेते हैं आप लोगों के पूछे हुए सवाल जिसमें आपने हैशटैग आस्क डीडीएस लगा के पूछा है। तो सबसे पहला सवाल है सागर जी का। उन्होंने पूछा है कि उनका 10 लाख के आसपास बजट है, उन्हें कंफ्यूजन हो रहा है i20 आस्टा ऑप्शन और इको स्पोर्ट टाइटेनियम के बीच में, और उन्हें चाहिए फीचर रिच प्रीमियम फील कार। और वो ये बताना भूल गए कि पेट्रोल में चाहिए या डीजल में। अगर मैं बात करूँ डीजल की, दोनों डीजल इंजन अच्छे हैं, इको स्पोर्ट का भी और i20 का भी। अगर वो पेट्रोल लेने की सोच रहे हैं तो इको स्पोर्ट का पेट्रोल ज़्यादा अच्छा है i20 के पेट्रोल से। तो आप बात कर रहे हैं फीचर रिच कार की, तो i20 आस्टा ऑप्शन में ज़्यादा आपको फीचर मिलेंगे। सबसे पहले सेफ्टी फीचर, उसमें आपको 6 एयर बैग मिल जाएंगे जो कि इको स्पोर्ट में नहीं मिलेंगे, वो भी टाइटेनियम में। टाइटेनियम प्लस में आपको 6 एयर बैग मिल जाते हैं, और उसके साथ साथ i20 में आपको रियर एसी वेंट्स भी मिल जाएंगे। लेकिन मैं फिर से पूछना चाह रहा हूँ कि पेट्रोल लेना चाह रहे हैं या डीजल लेना चाह रहे हैं। पेट्रोल है तो डेफिनेटली आप इको स्पोर्ट पर जाइए। तो अब दूसरा सवाल लेते हैं। दूसरा सवाल है सुमन जी का। बेस्ट कार इन 10 से 15 लाख फॉर फैमिली, यूज इन सिटी एंड हाईवे विद बेस्ट सेफ्टी एंड सर्विस। माई चॉइसेस Hyundai i20 एक्टिव, वर्ना और टोयोटा यारिस। तो i20 एक्टिव तो एक हैचबैक है, क्रॉसओवर है, तो इसको मैं हटा देता हूँ साइड में। वर्ना और टोयोटा यारिस के बीच का कंपैरिजन करते हैं यहाँ पर एक छोटा सा। अगर आपको सेफेस्ट चाहिए और अच्छी सर्विस चाहिए और रिलायबल इंजन चाहिए तो आप टोयोटा यारिस पर जाइए, लेकिन सिर्फ पेट्रोल में आती है यारिस। अगर डीजल लेने की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो डेफिनेटली आप Hyundai वर्ना पे जाइए। यारिस की यूएसपी है, वो एक सेफ कार है। उसके बेस वेरिएंट से ही आपको 7 ईयर बैग मिलते हैं और सारे बेसिक सेफ्टी फीचर्स भी आपको बेस वेरिएंट से ही मिलने लग जाते हैं। तो अगला सवाल है, मुझे क्लासिक्स 350 सिग्नल लेनी चाहिए या फिर जावा 42 के लिए वेट करना चाहिए। तो स्पेसिफिकेशन का कंपैरिजन करने के बाद रॉयल इनफील्ड से कहीं अच्छी है जावा, लेकिन क्या आपके शहर में उसका सर्विस सेंटर है? क्या जावा की आफ्टर सेल सर्विस अच्छी रहेगी? तो ये चीज़ें भी डिपेंड करती है। अगर ये सब चीज़ ओके है तो डेफिनेटली आप जावा 42 का इंतज़ार करिए। तो अगला सवाल है, i20 2018 टॉप आस्टा ऑप्शन पेट्रोल या वर्ना बेस पेट्रोल, विच वन टू बाय और एनी अदर प्लीज रिप्लाई। तो ये कन्फ्यूजन बहुत लोगों को होता है कि मैं किसी कार का टॉप वेरिएंट ले रहा हूँ तो उस कीमत में जो एक लेवल अप की कार है उसका बेस वेरिएंट में आसानी से ले सकता हूँ। हमें गाड़ी उस कीमत में मिल तो जाती है, लेकिन हम कभी कभी ये नहीं सोचते हैं कि उसकी सर्विस कॉस्ट थोड़ी सी उससे ज़्यादा होगी, उसका फ्यूल कंजप्शन उससे थोड़ा सा ज़्यादा होगा, उसके स्पेयर पार्ट उससे थोड़े से ज़्यादा होंगे कीमत में। और रही बात Hyundai वर्ना की बेस वेरिएंट की, उसमें म्यूजिक सिस्टम भी नहीं आता है और ऊपर से आपका 20, 30, 25 हज़ार का खर्चा यहाँ पर हो जाएगा। तो इन दोनों में जब कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी नीड क्या है एक्चुअल में। क्या आपको ज़्यादा बूट स्पेस वाली गाड़ी चाहिए, ज़्यादा कंफर्ट वाली गाड़ी चाहिए? अगर ऐसा है तो आप जा सकते हैं Hyundai वर्ना की बेस वेरिएंट में। नहीं तो अगर आप अकेले हैं, छोटी सी फैमिली है, i20 इज़ द बेस्ट ऑप्शन। और इससे अच्छा कोई ऑप्शन है जैसे होंडा की WRV होगी, होंडा जैज हो गई, इको स्पोर्ट हो गई, इन कारों को भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो अगला सवाल है, ये पूछना चाह रहे हैं कि जैसे हम कहते हैं कि इसका इंजन इतने लीटर का है, जैसे 2.2 लीटर का इंजन, तो ये पूछना चाह रहे हैं कि उस 2.2 लीटर के जो वॉल्यूम होता है उसमें अगर हम पानी डालेंगे या फिर पेट्रोल डालेंगे वो उतनी क्वांटिटी में आ जाएगा क्या? बिल्कुल आ जाएगा यार। एक यूनिट लीटर, चाहे वो पानी की हो पेट्रोल की हो, वो एक ही होती है। 2.2 लीटर के इंजन में आराम से पानी आ जाएगा। ये क्वेश्चन हमारे दिमाग में भी आते थे बचपन में नहीं, जब से हमने थोड़ा सा इंटरेस्ट लेना स्टार्ट करा गाड़ियों के बारे में, बाइकों के बारे में, तो ये क्वेश्चन भी आया था हमारे दिमाग में। अच्छा क्वेश्चन है वैसे। तो अगला क्वेश्चन है, आपका टिगोर के साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा है? क्या टाटा ने अपनी सर्विस नेटवर्क सुधारी है? क्या स्पेयर पार्ट अवेलेबल हैं? जब भी मैं टाटा के सर्विस सेंटर में जाता हूँ तो मुझे कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट मिलते हैं। और पिछली आपने मेरी वीडियो देखी होगी थर्ड सर्विस की, उसमें काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है मेरा, और उसके बाद तो खैर जाना नहीं हुआ। तो ऐसा लगता है कि इंप्रूवमेंट हो रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं से कांड सुनने को मिल जाता है कि ऐसा कर दिया, वैसा कर दिया, चीट कर दिया। तो अगर मैं कहूँ ये सारी चीज़ें सभी कंपनी के सर्विस सेंटर में होती हैं। वो आप पर डिपेंड करता है कि आप कितने अवेयर हैं इन चीज़ों से, आप कितना जानते हैं, आपको कितनी नॉलेज है, आपकी गाड़ी की सर्विस में क्या क्या होना चाहिए वो आपको पता होना चाहिए। सबसे बड़ी बात तो ये है। और सर्विस की अगर मैं बात कहूँ तो सर्विस सेंटर साल में 1 या 2 बार जाने की ज़रूरत पड़ती है। और अगर ऐसी कार है जिसमें ज़्यादा बार जाने की ज़रूरत पड़ रही है तो सर्विस सेंटर सही हो ना हो, वो गाड़ी बेकार है, क्यों रख रखी है। मजाक कर रहा हूँ।
सर रात में सामने वाली गाड़ी की हेडलाइट के ग्लेयर से कैसे बचें? मेरे पास SX4 थी और मेरी इस वजह से एक्सीडेंट भी हो गया था, प्लीज़ रिप्लाई करना। तो यार लोग हाई बीम में क्यों चला के चलते हैं? सबसे पहले लोग बेवकूफ़ हैं इसलिए हाई बीम में चल रहे हैं। दूसरा, उनको रोड में दूर तक देखना है, दूर तक का विज़न चाहिए उनको रोड में। तीसरा, वो किसी की हाई बीम से परेशान होकर हाई बीम अपनी ऑन कर लेते हैं। तो इस कंडीशन में करना क्या है, आपने आगे सामने वाली गाड़ी की हाई बीम है और उससे आपको परेशानी हो रही है तो उसको पास लाइट जला के या फिर अपनी गाड़ी की जो है हाई बीम ऑन करके ऑफ करके उसको सिग्नल दीजिए कि हमें परेशानी हो रही है। अगर वो समझदार होगा तो वो अपनी हाई बीम से लो बीम कर देगा, अगर नहीं होगा तो नहीं करेगा। तो इसमें आप ऐसा कर सकते हैं कि आप उस गाड़ी की लाइट की तरफ ना देखें और इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। गाड़ी को रोड में उसको पीट नहीं सकते आप, जबकि वो लोग डिज़र्व करते हैं ऐसा। तो अगला सवाल है, रवि जी अक्सर मेरी गाड़ी टियागो एक्जेट के रिमोट काम नहीं करता, फिर की से गाड़ी को अनलॉक करना पड़ता है और उसके बाद रिमोट वगैरह काम करने लगता है, ऐसा क्यों? अगर आप गाड़ी को 5 से 6 या 7 दिन अगर लगातार खड़ी करते हैं बिना चलाए तो जो सेंट्रल लॉकिंग है वो स्लीप मोड में चले जाता है। वो एक फीचर है टियागो और टिगोर में, टाटा की गाड़ियों में। ये चीज़ आपके ओनर मैनुअल में भी दी गई है। तब आपको क्या करना होता है, मैनुअली अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलना पड़ता है, उसके बाद आपका सेंट्रल लॉकिंग फिर से चालू हो जाता है। तो अगला सवाल है, सर मेरी बलेनो में रियर ब्रेक में इशू आ रहे हैं, स्लो ड्राइव करने में चिक चिक की आवाज़ आती है और स्पीड में नॉर्मल रहती है, मतलब आवाज़ नहीं आती है। लगभग 10-15 दिन से हो रहा है, प्लीज़ हेल्प सर। तो एक काम कीजिए, अगर ज़्यादा ही इरिटेट हो रहे हैं आप उस नॉइज़ से, वैसे कुछ होगा नहीं, ज़्यादा इरिटेशन हो रही है तो आप किसी लोकल मैकेनिक के पास जाइए या फिर आपकी गाड़ी की सर्विस नज़दीक है तो सर्विस करवा लीजिए। लेकिन सर्विस सेंटर में या फिर ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाएंगे, ब्रेक की क्लीनिंग करवाएंगे, वहाँ आपसे अच्छे खासे पैसे लूट लेंगे। तो आप किसी लोकल मैकेनिक के पास जाइए, उसको 100-1 रुपये में वो आराम से आपके ब्रेक की डस्ट निकाल देगा। अगला क्वेश्चन है, सर टियागो JTP इज गुड कार टू परचेज और नॉट? बहुत अच्छा सवाल है। ये टियागो JTP फन टू ड्राइव कार है जिसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। परफॉर्मेंस अच्छी है तो इसका मतलब माइलेज अच्छा नहीं होगा। अगर आप उसके एक्सपेंसेस बियर कर सकते हैं तो आप ले सकते हैं। अगर आप मेरे से पूछते हैं कि आप किन कंडीशन में उस गाड़ी को लेंगे, तो मैं आपसे कहूँगा अगर मुझे वीकेंड में चलानी होती, मस्ती करनी होती, वीकेंड में थोड़ा चला के गेड़ी मारने के लिए, मैं उस गाड़ी को लेता। अगला सवाल है, सर ऐसी गाड़ी बताओ जो अंडर 5 लाख तक हो और जिसका माइलेज अच्छा हो। बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, इग्निस है, टियागो है और सेलेरियो है और इस टाइम पे ईयर एंड डिस्काउंट भी चल रहा है, तो हो सकता है आपका एक लेवल अप का वेरिएंट आपको मिल जाए लोअर वेरिएंट के कीमत में। देख लेना, अपने नियरेस्ट डीलरशिप में जाके पता कर लीजिए, क्योंकि इन तीनों गाड़ियों में तो अच्छा डिस्काउंट चल रहा है अभी। तो अब लास्ट क्वेश्चन लेते हैं, नीड अ टॉप नॉच सेफ सेडान इन पेट्रोल सियाज सिटी वरना यारिस? सबसे सेफ चाहिए तो यारिस। सेफ होने के साथ साथ रिलायबल है, टोयोटा की भरोसे की चीज़ है। यारिस पे जाओ और कुछ मत देखो, सेफ चाहिए तो ये थी आज की Q&A सीरीज और आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि अब हम लोग 5 लाख की फैमिली हो चुके हैं और इसमें सबसे ज़्यादा रोल आप लोगों का रहा है। आपके प्यार और सपोर्ट से ही ये सब हुआ है। एक्चुअली जो 5 लाख लोग हैं ना, ये आप लोग ही हो। तो थैंक यू ऑल ऑफ़ यू और मिलते हैं बहुत जल्द आपसे एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखिए अपना। भारत माता की।